इस बॉक्स के अंदर है 200 वाट का क्लास डी एम्पलीफायर बोर्ड। चलिए जल्दी से इसको खोल कर देखते हैं इसके अंदर कौन सा एम्पलीफायर। ये है TPA3116D2 एम्पलीफायर बोर्ड। इससे आप 100 वाट का एक सबवूफर, साथ में दो 50-50 वाट के सैटेलाइट स्पीकर चला सकते हो। ये 12 से 24 वोल्ट पे ऑपरेट होता है। आप 24 वोल्ट दोगे तो आपको बहुत बढ़िया आउटपुट मिलेगा। चलिए इसकी फटाफट कनेक्शन करके हम टेस्टिंग करते हैं बिना किसी देरी। इसके साथ में मैंने लगाया है 2 सैटेलाइट स्पीकर, साथ में एक 10 इंच का सबवूफर, और इसे ऑपरेट करने वाले हैं 12 वोल्ट की पावर सप्लाई से। तो इसको मैंने पावर दे रखा है। चलिए हेडफोन लगाकर छोटे से साउंड टेस्टिंग सुन लेते हैं। अगर 24 वोल्ट दोगे तो बहुत ही बढ़िया आउटपुट निकाल के देते हैं।